अगर आपको रोज सांस लेने में दिक्कत होती है, थोड़ी सी एक्टिविटी पर ब्रेथलेसनेस होने लग जाती है और रात को खांसी या फिर वीजिंग डिस्टर्ब करती है, तो समझ जाइए ये कोई नॉर्मल कफ नहीं, आपको अस्थमा हो सकता है। अस्थमा एक क्रॉनिक कंडीशन है जिसमें लंग्स के एयरवे कंस्ट्रिक्ट हो जाते हैं। अब इसका ट्रीटमेंट क्या है? डॉक्टर्स प्रिस्क्राइब करते हैं सैल्ब्यूटामॉल इनहेलर्स ब्रीदिंग इजी बनाने के लिए, मॉन्टेल्यूकास्ट एलर्जी और स्वेलिंग को कम करने के लिए। और ये सारी मेडिसिन आपको मिलती है जीले फार्मेसी पे, सेम सॉल्ट सेम कंपोजिशन वाली मेडिसिन विद 90% तक की सेविंग्स। अब सांस भी अच्छे से लो और खर्चा भी कम करो विद द हेल्प ऑफ जीले फार्मेसी।